हेलो माय फ्रेंड्स, आज हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं एंटी स्पोर्ट की तरफ से आने वाला थंडर 13 वायर्ड मैकेनिकल कीबोर्ड एंड माउस कॉम्बो। ये कॉम्बो गेमिंग बजट सेगमेंट में काफी पॉपुलर है। पैकेजिंग सॉलिड है और दोनों प्रोडक्ट्स सेफली पैकेड मिलता है। कीबोर्ड में टैक्टाइल मैकेनिकल स्विच मिलता है, आरजीबी लाइट ब्राइट है और एंटी घोस्टिंग सपोर्ट स्मूथ गेमिंग एक्सपीरियंस देता है। कॉम्बो का माउस एर्गोनॉमिक डिजाइन के साथ आता है। एडजस्टेबल डीपीआई और आरजीबी इफेक्ट गेमिंग कंट्रोल और फील को इनहेंस करता है। कॉम्बो प्लग एंड प्ले है, गेमिंग, टाइपिंग और डेली यूज के सब में स्मूथ रिस्पॉन्स देता है। अगर आप भी बजट गेमिंग कॉम्बो ढूंढ रहे हैं, एंटी स्पोर्ट थंडर 30 परफेक्ट चॉइस है। तो आज विजिट करिए तिरुपति कंप्यूटर में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, फॉलो जरूर करना।